ये है 200 रुपए का फैन, लेकिन ये है 2000 रुपए का फैन। तो चलो देखते हैं दोनों में से कौन हमारे पैसे वसूल करेगा। इस बटन को दबाने से ये फैन ऑन हो जाता है, जिसमें 3 स्पीड मोड है और ये माइक्रो यूएसबी से चार्ज हो जाएगा। लेकिन इस फैन को ऑन करने के लिए इसे टाइप सी से पावर देना होती है। फिर मैंने इसे ऊपर से खोलकर इसमें पानी भर दिया। इस बटन को दबाने से इसका फैन ऑन हो जाता है, जिसमें 3 स्पीड मोड है और इसके फैन से हवा तो अच्छी आ रही है। और इस बटन को प्रेस करते ही ओ इससे तो मॉइस्ट आने लग गई। और इसमें तो मॉइस्ट के भी 3 मोड है और मॉइस्ट ऑन करते ही इसकी हवा तो बहुत ठंडी हो गई है। इस बटन से इसके अंदर की लाइट ऑन हो जाती है और इस बटन से 1, 2, 3 घंटे का टाइमर लगा सकते हैं। और ये फैन तो ऐसे एडजस्ट भी हो जाता है और यहाँ से इसे ओपन करके इसमें कूलर परफ्यूम डाल सकते हैं। तो प्राइस के हिसाब से ये कूलर तो मुझे अच्छा लगा। और ऐसे ही गैजेट्स की वीडियो के लिए सब्सक्राइब टू टेक एफसी।